नमस्कार दोस्तों, ट्रैवलोपीडिया में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम जिस जर्नी पर जा रहे हैं वो है टॉय ट्रेन की शिमला तक की जर्नी कालका स्टेशन से। हमने IRCTC से ट्रेन बुक की और फर्स्ट क्लास केबिन बुक किया। इस ट्रेन का टाइमिंग है सुबह 6:20 पे कालका स्टेशन से और ये 11:30 बजे आपको शिमला स्टेशन पे पहुंचा देती है। दोस्तों, कालका स्टेशन पे 4 से 5 टॉय ट्रेन शिमला के लिए डेली चलती हैं। अब इस टॉय ट्रेन में बैठने के लिए आपको कालका स्टेशन सुबह अर्ली मॉर्निंग अकॉर्डिंगली पहुंचना पड़ेगा। यहाँ से सबसे अच्छी कनेक्टिविटी दिल्ली से ट्रेनों की है, जो आपको अकॉर्डिंगली यहाँ के टॉय ट्रेन की टाइमिंग के हिसाब से पहुँचा देती हैं कालका स्टेशन। दोस्तों, ये ट्रेन हरी भरी वादियाँ और 100 से ऊपर टनल्स के बीच में से गुजरती हुई जब ये ट्रेन निकलती है तो रास्ता देखने वाला ही बनता है। दोस्तों, इन सब के बीच में एक टनल पड़ती है जिसे बरोक टनल के नाम से बोला जाता है। इस टनल की लंबाई अच्छी खासी है, जिसके अंदर ट्रेन एक बार जाती है तो निकलने में इसको कम से कम 5 मिनट लग जाते हैं। दोस्तों, जितना मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ, कहीं ज़्यादा खूबसूरत ये जर्नी टॉय ट्रेन से एक्चुअल में है। मेरा आपसे ये कहना है, ये गुजारिश है कि एक बार इस जर्नी को ज़रूर एक्सपीरियंस कीजिएगा कालका से शिमला तक के सफ़र में। इस वीडियो में शिमला सिटी को ही कवर करने की कोशिश की है। हालांकि शिमला के आसपास भी बहुत सारे प्लेसेस ऐसे हैं जिसे आप घूम सकते हैं, जैसे कुफरी है, नारकंडा है, मशोबरा है। लेकिन इस वीडियो में मैंने आपको शिमला की ही ब्यूटी, शिमला सिटी की ही ब्यूटी दिखाने की कोशिश की है। दोस्तों, वैसे तो शिमला साल भर घूमने वाली जगह है, लेकिन जब मॉनसून सीजन स्टार्ट होता है, अर्ली मॉनसून का वो टाइम शिमला को और भी खूबसूरत बना देता है। सीताराम एंड सन्स के छोले भटूरे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको सच में बहुत अच्छा टेस्ट मिलेगा यहाँ पे। इसके अलावा शेरे पंजाब, जो मॉल रोड पे है रेस्टोरेंट, वहाँ का खाना काफ़ी अच्छा है। अदरवाइज मॉल रोड पे रेस्टोरेंट इतने अच्छे नहीं हैं जो आपको अप टू द मार्क टेस्ट दे सकें। लोअर बाजार, जिस मार्केट को आप देख रहे हैं, शिमला की लोकल मार्केट है। यहाँ पे आप परचेजिंग कर सकते हैं लोकल चीज़ों की।
शिमला आए और जाखू टेम्पल ना जाए तो ऐसा तो पाप मुझे नहीं करना, और आप भी मत कीजिएगा। जाखू टेम्पल आप यहाँ से रोपवे के थ्रू, टैक्सी के थ्रू, या अगर आप ट्रैकिंग के शौकीन हैं तो आपके लिए परफेक्ट डेस्टिनेशन है ट्रैकिंग के लिए। इस मंदिर तक का रास्ता ऐसा है कि आपका मन ही नहीं करेगा कि यहाँ से वापस लौटने का। दोस्तों, जाखू मंदिर और हनुमान जी की मूर्ति ही शिमला की असली पहचान है। दोस्तों, यहाँ पे एक बार ज़रूर आइएगा और हनुमान जी के दर्शन एक बार अगर आपको हो गए तो यकीन मानिए आपकी सारी थकान यहाँ पे दूर हो जाएगी। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। लॉकडाउन के बाद अगर कहीं आप घूमने का प्लान बना रहे हैं तो हरी भरी वादियों और देवदार के खूबसूरत पेड़ों से भरा हुआ शिमला एक परफेक्ट डेस्टिनेशन हो सकता है आपके लिए। यहाँ पे आएँ, अपना टाइम स्पेंड करें, अपने दोस्तों के साथ अपना टाइम बिताएं। यकीन मानिए सारा रिफ्रेशमेंट आपको यहीं मिल जाएगा।
अब हम रोड जर्नी करते हुए इस बार शिमला से कालका की तरफ निकल पड़े। बता दूं 4 लेन हाईवे शिमला से कालका तक बन रहा है, जिसमें से आधा पोर्शन कालका से सोलन तक का कंप्लीटेड है। सोलन से शिमला तक अभी अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है, जिसमें बीच बीच में आपको कई जगह जाम और अंडर कंस्ट्रक्शन वर्क से गुजरना पड़ सकता है। ये वीडियो में आप देख सकते हैं, यहाँ पे काम चल रहा है 4 लेन का। दोस्तों, अगर आपके पास टाइम कम है और आप शिमला तक नहीं आना चाहते हैं तो सोलन सिटी भी आपके लिए एक अच्छा परफेक्ट डेस्टिनेशन हो सकता है। दोस्तों, अभी के लिए गुड बाय। फिर मिलेंगे आपसे जल्दी ही किसी नई डेस्टिनेशन पर, नए सफ़र पर। आपके साथ आपका होस्ट निखिल चौरसिया।